हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हो। मैं दिल से उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। मेरी जड़ी बूटी और घरेलू उपाय अपनाकर अपनी बीमारी को ठीक कर रहे होंगे। दोस्तों, आज की मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ सर्दी जुकाम से लोग पूरे साल परेशान रहते हैं। ऐसे में दवाई खाने की वजह ये घरेलू उपाय करें, इससे सर्दी जुकाम में तुरंत आराम मिलेगा। गर्मी में भी लोगों को खूब सर्दी हो रही है। कुछ लोगों को लगता है कि सर्दी जुकाम सिर्फ ठंड के दिनों में ही होता है। ऐसा सोचना बिल्कुल गलत है। गर्मी या बारिश में लोग सबसे ज़्यादा सर्दी जुकाम और खांसी से परेशान होते हैं। ठंडा गर्म होने की वजह से इस मौसम में जुकाम होते देर नहीं लगती। एकदम तेज़ धूप में ठंडा पानी पीने से तुरंत सर्दी हो जाती है। ऐसे में अगर आप दवाओं के सेवन से बचना चाहते हैं तो कुछ घरेलू उपाय करके सर्दी जुकाम से राहत पा सकते हैं। तो दोस्तों, आइए जानते हैं वो कौन से घरेलू उपाय हैं जिसकी वजह से खांसी जुकाम व सर्दी को ठीक किया जा सकता है। लौंग। दोस्तों, जी हाँ, लौंग और शहद खाएं। खांसी या जुकाम होने पर आप लौंग का सेवन करें। लौंग को पीसकर इसे शहद के साथ मिलाकर दिन में 2 से 3 बार खाएं। इससे आपको सर्दी जुकाम खांसी में काफ़ी राहत मिलेगी। दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो एक वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटा ज़रूर दबा दें, जो कि आने वाली वीडियो भी आप मिस ना कर सकें। दोस्तों, अगर आप किसी भी बीमारी के बारे में सलाह लेना चाहते हैं या फिर किसी भी मर्ज की दवाई हमसे लेना चाहते हैं तो आप हमारा नंबर स्क्रीन पर देख रहे होंगे, हमसे कॉल करके मंगवा भी सकते हैं। तो दोस्तों, मिलते हैं फिर एक अगली वीडियो के साथ में। जब तक के लिए धन्यवाद।